बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू मास्टर शेफ़ यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त वाइट चिकन रोस्ट की रेसिपी लेकर आया हूँ, जो बग़ैर ओवन के मैंने बनाया है। और ये स्पाइसी रोस्ट चिकन इंशाल्लाह ताला आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं। ये दड़ा मिर्च है, रोस्टेड ज़ीरा है, चाट मसाला है, सौंफ है रोस्टेड, इसके साथ अजवाइन है, विनीगर, लेमन जूस, दही है, ब्लैक पेपर क्रश है, सूखा धनिया क्रश, नमक, ऑयल, लेमन और इसके साथ ये चिकन है और ये गार्निश के लिए। तो चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक बोल लिया, बोल में आपने 1 कप दही डाल लेना है फेंट कर। इसके बाद आपने इसमें क्रीम चीज़ वो डाल लें या फ्रेश क्रीम आप इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद आपने इसमें दड़ा मिर्च तकरीबन 2 टेबलस्पून के बराबर डाल लें। दड़ा मिर्च के बाद आपने रोस्टेड सौंफ इसमें 1 टेबलस्पून के बराबर डालनी है। इसके बाद ये अजवाइन है, वो आप इसमें 1 टीस्पून के बराबर डालें। इस दही में मैरिनेशन में आपने मज़ीद ये साल्ट डालना है, नमक डाल लें आप इसमें। इसके बाद आपने इसमें क्रश की काली मिर्चें ये डाल लेनी है, तकरीबन 1 टेबलस्पून के बराबर। इसके बाद आपने इसमें ये दरदरा किया हुआ कोरिएंडर, सूखा धनिया आपने इसमें 2 टेबलस्पून के बराबर डाल देना है। ये रोस्टेड क्यूमन सीड है, यानी रोस्ट किया हुआ ज़ीरा जो मैंने इसमें डाल दिए। इसके बाद आपने ऑयल, तेल 1/4 कप के बराबर आपने इसमें डालना है। ये लेमन जूस और विनीगर जो है मिक्स करके 1 टेबलस्पून आपने इसमें मैरिनेशन में डाल देनी है। मैरिनेशन में डालने के बाद आपने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। ये सारा मिक्स हो गया। इसके बाद आपने इसमें नमक चेक कर लेना है। अगर ये आपको थोड़ा सा साल्टी लगे या नमक वाला लगे या इसमें मिर्चें नहीं हैं, स्पाइसी ना लगे, तो आपने इसमें नमक और डाल लेना है, ताकि ये आपको थोड़ा सा, ये मैंने देखें नमक डाल दिया है, क्योंकि नमक कम था तो मैंने इसमें दोबारा नमक डाल दिया। और स्पाइसी भी नहीं था, और मैंने इसमें मज़ीद तकरीबन जो है 2 टीस्पून के बराबर मैंने इसमें मज़ीद धड़ा मिर्च वो डाल दी, पीसी हुई। इसके बाद आपने इसको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपने इसमें जो मैंने चिकन धोई थी, नमक और सिरके लगाकर तकरीबन थोड़ी देर के लिए रखा मैंने इसको। उसके बाद मैंने इसको धोकर ड्राई कर लिए, ड्राई करके रख दिए। इसके बाद आपने इसमें मैरिनेशन वाले, ये दही वाले मैरिनेशन में आपने इसमें डालकर कुछ देर के लिए, तकरीबन आधे घंटे के लिए रख लें। इसमें मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट पहले ऐड नहीं किया था, तो ये मैं आखिर में इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगा। तो ये अदरक लहसुन का पेस्ट है जो 2 टेबलस्पून के बराबर है। ये इसको डालकर भी अच्छे तरीके से, ये तकरीबन 2 टेबलस्पून के बराबर है, आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना। मिक्स करने के बाद एक गरम पैन में आपने इसको इस तरह
तरतीब से रख लेना है। इसको तकरीबन चिकन को आधा से पौना घंटा आपने मैरिनेशन करके फ्रिज में रखना है। उसके बाद आपने इस तरह पैन में पकाना है। ये देखें, ये तरतीब से लगाकर मैंने इसकी मैरिनेशन इसके ऊपर डालकर इसको तकरीबन चिकन को तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए हल्की आंच में पकाना है, ताकि चिकन जो है वो अपना पानी, जो इसकी नेचुरल पानी है, वो रिलीज़ हो। जब ये पानी रिलीज़ कर दे तो आपने इसको आग तेज़ करके मज़ीद पकाना है। ये पानी इसने रिलीज़ कर दिया, अब मैं इसको मज़ीद तेज़ आग पे पकाऊंगा। इसका पानी ड्राई होने के बाद जब ये ना पके तो इसमें मज़ीद तकरीबन 1 कप या आधा कप के बराबर पानी डालकर आप इसको मज़ीद 5 से 10 मिनट के लिए हल्की आंच में पका लें। ये 10 मिनट गुजरने के बाद माशाल्लाह ये चिकन हमारा रेडी हो चुका है। ये देखें कितना ज़बरदस्त कलर आया है इसका। तो ये चिकन ऑलरेडी जो है ये डन हो चुका है, चिकन पक चुका है। इसका मैंने टेस्ट चेक किया, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त और शानदार टेस्ट आया है। तो आप भी ट्राई कीजिएगा मेरी रेसिपी को। ये देखिए माशाल्लाह दोनों तरफ से पक चुके हैं अच्छे से। तो मैं अब इसकी इंशाल्लाह प्रेजेंटेशन करूँगा। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और प्लस बेल आइकन के बटन को क्लिक ज़रूर कीजिएगा। ये माशाल्लाह ग्रीन चटनी के साथ ये रोस्ट चिकन को मैं लगा रहा हूँ, गार्निश कर रहा हूँ। ये माशाल्लाह रिंग ऑनियन और रिंग टमाटर लगाकर और ग्रीन चिल्ली। तो अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर। अल्लाह हाफिज़।